दोस्तों, आपका हमारे साथ टेरेस गार्डनिंग में स्वागत है। ये हमारे पास देखिए कटिंग स्पाइडर प्लांट की है और हमने इसे 2 से 3 दिन पानी में डाल दिया तो इसकी रूट निकल आई हैं। ये देखिए, और इसमें भी रूट निकल आई है और इसको ड्रैगन प्लांट भी बोलते हैं। आज हम इसकी कटिंग को लगाएंगे और ये बहुत जल्दी से लग जाता है। और ये देखिए, 2 में लगा देते हैं। एक ही में लगाएंगे। ये देखिए, थैंक यू।